श्रोता बंधु मैंने कार्यक्रम शुणुंट आकाशवाणी कटक केन्द्र प्रचार करुचु स्मृतिर पहाच आज शुणु ध्रुपद गायक मुकुंद देव साहू सहित साक्षात्कार द्वितीय भाग कार्यक्रम प्रयोजना कर सुमित्रा महापात्र उपस्थापना सुपर्णा दत्त श्रोता बंधु आज स्मृतिर पहाच कार्यक्रम को आपण मानक स्वागत हरि नारायण नारायण तरण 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 हरि ओम नारायण नारायण हरि नारायण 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 तरण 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 हरि हरि ভারতীয় কলা সংস্কৃতি পরম্পরা নৃত্য সঙ্গীত যাহার কি দেশ বিদেশে প্রচার প্রসার করা নিমন্তে বহু সঙ্গীতজ্ঞ নৃত্য শিল্পী মানকর অবদান অনেক রয়েছে যদি আমি ভারতীয় শাস্ত্রীয় সঙ্গীতক পর্যালোচনা করা দেখবা এর গায়ন শৈলীর আদর কেবল আমাদের নুহে বিদেশে মধ্যে এর বেশ আদর রয়েছে হ্যাঁ শ্রোতা বন্ধু আজির স্মৃতির পাহাচ কার্যক্রমে জনে প্রতিষ্ঠিত ধ্রুপদ গায়কর কথা কহবু যাঙ্কর বাপা লে জনে কীর্তন গায়ক তাঁকর প্রেরণার আকাশবাণী প্রচারিত শাস্ত্রীয় সঙ্গীত শুনে অনুপ্রাণিত হয়ে সাধনা জারি রাখি আজ জনে প্রতিষ্ঠিত ধ্রুপদ গায়ক হয়ে পেছেন সে হলে মুকুন্দ দেব সাহু আজির স্মৃতির পাহাচ কার্যক্রমে আসন্ত শুণবা এই সাক্ষাৎকার দ্বিতীয় ভাগ তাঁকু সাক্ষাৎ করছেন সুমিত্রা মহাপাত্র বিভিন্ন জায়গায় যে পরিবেশন করতে ধ্রুপদ আপনার তো অনেক অনুভব থিব অনেক অনুভূতি থিব কো জায়গায় আপনার সঙ্গীত পরিবেশন করছেন দর্শক মানে আপনার শুনিকি বহুত খুশি হয়েছেন এমতি বহুত বড় অনুভব আছে তা ভিতর গোটে অনুভব হচ্ছে ভোপাল ধ্রুপদ সংস্থান গোটে প্রোগ্রাম হোলা সেটি বহু বিদেশর লোক আসলে জর্মান রু থিলে স্পেন রু থিলে বেলজিয়াম রু থিলে ইউএস রু থিলে লন্ডন রু থিলে বহুত অ্যাটেনটিভলি সেমানে শুনুথিলে যেমতি আমি এটি ইন্ডিয়ারে গাইলা সময়রে কে জনে মজুরি উঠিকি চালি যাআন্তি কিংবা কোন করন্তি সেমতি নথিলা মাহল সিলেক্টেড লোক থিলে সব ভিআইপিস থিলে সেটি তো সেটি যেতবেলে পারফরমেন্স হেলা বহুত লোক শুনিলে এবং পাখকু আসি বহুত ইন্সপায়ার কলে এবং সেটি কিছু লেডি থিলে যেকি অনবরত কান্দিবাকু লাগিথিলে প্রোগ্রামরে সে মো প্রোগ্রাম সরিলা পরে সুজান মাইকে জার্মানির সি বি সেটি বসিলে সে বহুত বড় মিউজিকোলজিস্ট সেটিকার এবং নাদ ইয়োগী তো সে আসে মতে চরণ ছুঁইলে এবং মতে কুণ্ডে পকাই আহরি কান্দিবাকু লাগিলে মু পচারি এতে কাহি কাঁদুচন্তি কইলে মোর বহুত বর্ষর কিছু ইমোশনস থিলা যাকে রিলিজ হয়ে পারুনথিলা মু বহুত মেডিটেট কলি বহুত থেরাপিস্ট পাখকু গলি কিন্তু আপনক সঙ্গীত শুনিলা পরে মোর সেই যে ইমোশনস আজ রিলিজ হেলা তেণু মু বহুত কৃতজ্ঞ আপনক পাখরে আপন এবলি সঙ্গীত শুনাইলি এবং এহা সহিত আউ কিছু বি জায়গা আছে যোনটি বহুত এক্সট্রিমলি এক্সপিরিয়েন্স হইতিলা সাধারণত আমি ভাবু যে সঙ্গীত শিখিছেন সেই মানে হি সঙ্গীত বুঝিপারতে কিন্তু আমার হি পারা খেমুন্ডি গোটে প্রোগ্রাম কলি যেটি লোকে শাস্ত্রীয় সঙ্গীত প্রথম থর শুনে সেঞ্চুরি ইউনিভার্সিটি গোটে এক্সপিরিয়েন্স হল তাপরে বাহারে গোটি হাউস কনসর্টরে কিছু লোক লে দি ঘন্টা কাল সে লোক মানে স্টিল হয়েকি বসিলে এবং মু গাউলে সব নিউজ পেপরের আসলে তাপর পরদিন এবং সেমানে কলে আমি এভিয়া সঙ্গীত শুণিনু আমি তো কেবি শিখিনু কিন্তু আমাকে লাগিলা কি আমি কোঠি অন্তর্ধান হয়ে যাইছু বা মানে সঙ্গীতটা মনকু খুশি করে দিয়ে তেণু জনে যদি ভালো গাইলা তেণু সে গোটে অলগা ভাবরে বুড়ি যাতে আপনার যে কহিলেন নাদ যোগী যে জন্মানর ভদ্র ব্যক্তি আমি ধ্রুপদ কু বি নাদ যোগ বলে কহু না আজ্ঞা কাহিকি কারণ নাদ মিন্স সাউন্ড ইয়োগ মিন্স মিলিযা মিশিযা
मतलब एब्जर्ब होगा जदि आम गोटे साउंड सांगे आउ गोटे साउंड एब्जर्ब हो बडी गोटे नेचुरल फ्रिक्वेन्सी अच्छे जमी मोर फ्रिक्वेन्सी सब बयस सीमार से फ्रिक्वेन्सी भी चेंजेस होता है से फ्रिक्वेन्सी जिते बे ये जो तनपुरा ध्वनि आपन सुनुले जो ध्वनि मुझे प्ले कर तनपुरा कहते तन मीन्स दिस फिजिकल बॉडी पूरा मीन्स द कम्प्लीट फिजिकल बॉडी मोर जो भितर फ्रिक्वेन्सी अनवरत चली नारद मुनि एवं तंबुरु मुनि एम सब थे जो से फ्रिक्वेन्सीटा को ऑब्जर्व कले बाहर को आनले बाहर को आनलापुर जिते मिसेले एवं स्वर से बांधिले ये तनपुरा ध्वनि है तेणु से दिन ठार् तनपुरा कहते तन फिजिकल बॉडी पूरा फिजिकल बॉडी रे एटा होची साउंड तो से साउंड सांगर जेते बेले मो फ्रिक्वेन्सी मिस होची इट मीन्स आई एम नॉट कम्युनिकेटिंग विथ अदर्स आई एम कम्युनिकेटिंग माय इनर वाइब्रेशन विथ द ऑब्जेक्ट व्हिच इज बिलोंग्स टू मी आमर जो बॉडी रो फ्रिक्वेन्सी अच्छी नाद अच्छी से नाद को जिते बेले ए तनपुरा नाद सेटा भी मोहरी नाद ए तनपुरा रे जो नाद बाजुचे सेटा भी मोहरी नाद आ मो भितर जो नाद अच्छे से मोहरी नाद तो दी गोटी नाद जिते बेले निज भितर मिसी जानती एब्जॉर्ब हो जानती ताको कहा जाए नाद योगा अच्छा अच्छा नाद योगा मीन्स एब्जॉर्ब हो जाबा निज भितर निजे एब्जॉर्ब हो जाबा दैट्स मीन्स नाद योगा सो एटा केवल ध्रुपद म्यूजिक रे ही अच्छे अदर म्यूजिक इज कंडीशनल म्यूजिक दिस म्यूजिक इज बियॉन्ड कंडीशनल म्यूजिक कंडीशनल मीन्स बांधी है जिंदी ख्याल बंदिश प्रधान गायक शैली से जो बंदिश मीन्स बांधी रहा जदि संगीत स्वर से ईश्वर अच्छा तेज़े ईश्वर को आम बांधी पारा ना कारण स्वर को जब बांधि देवा तेल कंडीशन हो बंधन होदि बंधन मुक्त करवा जमी ध्रुपद शैली से बंधन मुक्त गायन शैली जमी आप ध्रुपद शिखिले ध्रुपद उपर बेसी ध्यान देले एवं ध्रुपद शैली गायबा को पसंद कले ता छड़ा अन्य किछि संगीत आपण गांति कि नहीं मु एबे संपूर्ण भाव में ध्रुपद प्रति उत्सर्ग करछि मो जीवन को कारण मु लास्ट टाइम हिमालय रे जिते साधना कले 40 दिन गोटे रूम रे बंद रही दुनिया ठारु पूरा विच्छिन्न रही सेठी मु संगीतर बहुत अंतर्निहित जिनस को उपलब्धि करछि मेनली कौन संगीत हूँ स्वांत सुखाए पाई स्वांत सुखाए मीन्स मुझे उपलब्धि कली से मो भर गोटे अनहत नादर संवाद थिला आज संगीत से संवाद अन्य संगीत पद्धति से ना तेणु मु मोर संपूर्ण जीवन को ही ध्रुपद्रे ही हजाई दे जड़े जदि ख्याल गाँव अन्य गीत गाँव ध्रुपद गायपर ना ध्रुपद शिखी अन्य गीत गायपर जमी आपड़ या नेसेसरी नुह कि आप ध्रुपद शिखिले मैंने ध्रुपद ही गाइबे जमी गोटे धान गच हाँपाई कि चाउल भात खावापाई कि रईस जरूरी अच्छे किंतु रईसटा आसो से धान गचटे हे धान गचर जो गोटे बीज आम रोपण करवा गोटे बीजर सहस्र बीज जत हो पार सेमती ध्रुपद हूँ गोटे एमती बीज जहाक आप रोपण करें आप सब प्रकार बीजर मानने बहुत बीज आपजे भितर उत्पत्ति करें तेणु आप ख्याल भी गाईपर ठुमरी भी गाईपर दादरा कजरी मुवि संगस जहाँ पारे गाईपर जदि यू शिखी तो बहुत गुड़ा जिनस अच्छी कारण एक्सपीरियंस दीर्घ 200 दिन मुझे आइसोलेटेड होकर रही केवल साधना करने चिल्ला कहते चिल्ला साधना मानते 40 दिन आप आइसोलेटेड होकर रही है कारी सागर कम्युनिकेट करेंगे नहीं कथा ना मौन रही एवं तानपुरा सहित रही गुरुकुल परंपरा था हाँ गुरुकुल परंपरा पूर्व थाए कि आज परंपरा हजी जाए मुझे तो इन भारत प्रथम व्यक्ति जी यही साधना कर ये साधन बहुत खर्च भी हुए कारण गोटे व्यक्ति आप पचरे सब समय लगे रही थो कौन खाइबे कौन पीबे सी आणिक गेट पाखे रखु झरका पाखे रखु यहाँ कि मत एनआईआर भी सपोर्ट मिली कि मोर ध्रुपद संस्थान भी मिली भुवनेश्वर स्थित प्रज्ञा फाउंडेसन जोटा अच्छे आश्रम से मैंने भी मतलब सहायता करेत्र हिमालय जो रही हिमालय भी बहुत डिफिकल्ट थिला सेठी रहा किंतु गोटे स्वामी अक्षयानंद सरस्वती तांको कोटियारे मते जागा देथिले एवं मु सेठी गंगा तटरे ही रहिके साधना करले खूब सुंदर अनुभूति आपणकर आपण जो कहिले जे आपण हिमालय रे साधना कले किंतु आजिकाली से साधना धीरे धीरे लोप पाई जाउची आउ पिला माने आग्रह करू नाहंती काहे के आग्रह करू नाहंती बहुत सुंदर प्रश्न कले आपण इथिरे सबुठारु बहुत महत्वपूर्ण जिनसे होउची
आज आम सोशलाइज बहुत हो जाइ एवं सोशलाइज हवा कौन से खराब नुह किंतु सोशल मीडिया रे सोशलाइज हो जावा दैट इज द बैड थिंग्स कौन हो ना आमको वीडियो सब कुछ शॉर्ट वीडियोस लाइट म्यूजिक रो प्रसार जो हो सोशल मीडिया माध्यम रे आम ताको देखिक बहुत इंस्पायर हो जाऊँ आम भाभी दौ सागे सागे आम आर्टिस्ट हो किंतु पूर्वर यहाँ न थिला पूर्वर सब आर्टिस्ट मैंने शिखुले जमी गुरु गुरु पाखे रही शिखा एवं गुरु पद्धति को अनुसरण करवा घर आना कौटू बाहर आसेनि घर आना यानी कि तुम्हें घर आना तुम्हें शिखाऊंगा तुम्हें मो घर को आसो तो मुझे शिखेबी या कहूला घर आना तेणु सब शिष्य मैंने गुरु गृह को आसुले गृह मीनस गुरु कूल को आम गुरुकूल कहूल से घर आना कहते गुरुकूल मान कूल को आसवा जो गुरु जो स्थान रोचे से कूल को आसिकी शरण में रहीकि शिखा किंतु आज कौन हो सोशल मीडिया रो इन्फ्लुएंस फल भावुंत आम हाथ में तो सब अच्छे मोबाइल धरले गीत यूट्यूब शिखबार अच्छे यूट्यूब अन् कले शिखिल कितु यहाँ घर आना हेलानी यहाँ गुरुकूल पद्धति हेलानी फिजिकल प्रेजेन्स द्वारा आमर एनर्जी ट्रांसफर्मेशन होता है गोटे व्यक्ति रु आउ गोटे व्यक्ति को एनर्जी जाए कि आज जिते आप गोटे जंत्र सांगे जोड़ी जांत्रिक हो जांत्र आम भितर जो ह्यूमानिटी अच्छे ह्यूमानिटी मरी जाऊँगी तेणु आम शिखी पार ना कि लॉन्ग टर्म शिखबार आमर जो अभिलाषाटा शेष हो जाए तेणु बर्तमान जुवपीढ़ी सोशियाल मीडिया द्वारा गोटे हिप्नोटाइज हो जाए है ना जहाँ फल शिखी जोटा परंपरागत शिक्षा पद्धति की आम जाणी पार ना अनुभव कर पार ना से गोटे बढ़िया कविता अच्छी आप दुई मिनट देवे मुझे शुणी कवितार नाम हूँ खुशीर मंत्र खुशीर मंत्र जे जंत्र खंजित से जंत्र मिलूनी बजारे खुशीर मंत्र जे जंत्र खंजित से जंत्र मिलूनी बजारे शिर केश देह लोमे उद्भासित कणे अनुकणे यही शरीर से जंत्र मिलूनी बजारे वस्तु व्यक्ति संगे क्षणिक आनंद अस्थायी सुख ए संसारे वस्तु व्यक्ति संगे कारण वस्तु भी परिवर्तनशील व्यक्ति भी परिवर्तनशील वस्तु व्यक्ति संगे क्षणिक आनंद अस्थायी सुख ए संसारे चिरंतन सुखी परमानंद से जे व्यक्ति वस्तु सुख ऊर्धरे से जंत्र मिलूनी बजारे संसार असार सुख दुख घर समतुल कर मन दंडीरे संसार असार सुख दुख घर समतुल कर मन दंडीरे सहनशीलता उदारता भाव सुख संचे प्राण पिंडरे से जंत्र मिलूनी बजारे दया क्षमा दान वृद्धि करे मान दया क्षमा दान वृद्धि करे मान पुण्य धने सुख संचारे दया क्षमा दान वृद्धि करे मान पुण्य धने सुख संचारे त्याग मनोभाव नित्य रखिथिव विचरिव सुखी चित्तरे से जंत्र मिलूनी बजारे से जंत्र मिलूनी बजारे वाह खूब सुंदर कविता लिखिछन्ते आपण साधारणत संगीत एवं साहित्य उभय अंगांगी भाव में जड़ित जड़ा पड़ुछि आपण संगीत सहित मध्य आपणकर साहित्य रे भी रुचि रहिछि सुंदर कविता टिए लिखिछन्ते तबे समय मिलिले बोधे आपण कविता लिखन्ते ना कोन जितेबेले किछि भावना ए जो भावना सब यहाँ हूँ मो भावना मुझे जंत्र जड़िकी अच्छी कारण ऑनलाइन क्लास करुच्ची यंत्र द्वारा करुच्ची किंतु जंत्र उपयोगिता के कौन करेंगे तार उपयोगिता को जाणिकी करते मत लगुच मुझे इनफ्लुएंस हो जाऊँगी से लिखिदे ये भावना को कविता आकार में यह कौन सी बाह्य भावना नुह क्या इंडिकेसन नुह यहाँ हूँ मो निजर भावना और निजर जो भावना शब्द द्वारा खंजीदे छंद द्वारा बांधिदे कविता आकार हो जाए कौन हरि तरण हरि तरण हरि ओ
नारायण हरि नारायण नारायण तरन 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 हरि ओम नारायण नारायण हरि नारायण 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 तरन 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 हरि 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 ओम आपण तो सारा दुनिया बुली आसी ए संगीत को नेकरी आम ओडिसा रे टैलेंट रो अभाव अछि कि नहीं बिल्कुल नहीं ओडिसा रे प्रबल टैलेंट गाँ गाँ रे घरे घरे टैलेंट अछि आमे जानी आमर गुरुकुल पद्धति जितने शिक्षा दि जाऊला 64 कला थिला 64 कला आमर शास्त्र रे वर्णित अछि एवं सेठी प्रत्येक व्यक्ति को गोटे गोटे कला साधना करिया पाई बाध्यतामूलक थिला जहाद्वारा कौन होता जीवन बंचिबार कला शिखिबा पाई कि गोटी कलार सहायता नितांत आवश्यक एवं प्रत्येक व्यक्ति जन्मरु आजन्मरु से कला को धरिकी आसी किंतु से कलाटा कौन धरी जड़े इंडिकेट करवा दरकार चिन्हदरकार सी चिन्हदेबा लोक तो ना कारण गुरुकुल पद्धति तो खत्म हो गला किए चिन्हब आमको सेटा तेणु धीरे धीरे आम बंचार कलारू दूरे जाऊँ एवं आमको आम भितर इनह्यूमानिटी एग्रेसिवनेस आम भितर बहुत गुड़ा जो अनह्यूमानिटी जिनस आम भितर मानविकता लोप पाई जाऊँ धीरे धीरे कारण आम कला ठार दूरे जाए सेमती ओडिशा हूँ उत्कृष्ट कलार देश एटी कलार कि कलाकार कौन से अभाव ना बस अभाव अच्छी तो गोटे जिनस आमको प्रथम पाद नबार अच्छे गोटे गुरुंकर तलाश करिवार अछि अनुसंधान करिवार अछि बस सरला काम तो सही कलाटा परिस्फुटित होकर बाहर को आसवर गोटे मार्ग गुरु मिलगले सीटा मार्ग प्रस्फुटित हो ठीक मार्ग रे जदि पिला माने सिखिबे निश्चित भलो भलो कलाकार हेकरि बाहर परिबे आपनकर कहबा कथा आज्ञा आज्ञा बिल्कुल तबे आ गोटे राग रे ध्रुपद सुनिबा को इच्छा होछि हमर श्रोता माने निश्चित चाहुथिबे आपण आ गोटे राग रे ध्रुपद सुनै दियंतु मु आपको गोटे रागरे ध्रुपद शुणी राग मालकोंस मालकोंस ध्रुपद शुणी एवं ये रागटा मुझे गाँवी डागर शैली आपको दुईटा शैली विषय कहूँ गोटे हूँ मिया तानसेन शैली आ गोटे हूँ स्वामी हरिदास शैली मिया तानसेन शैली आज जो ध्रुपद आप शुणुंट सब मिया तानसेन शैली मुझे प्रथम हरिओम अनंत नारायण तरन तारण तुम ये पदरे जो गाई से स्वामी हरिदास शैली तो ये मिया तानसेन शैली एथरे निरर्थक शब्द यानी कि शब्द रे कौन सी अर्थ ना जमीती कि आ र न न ते त र न रि रे र न ए सब शब्द यूज करके मु गाइबी टिके तापर गोटे कंपोजिशन टे गाइबी रि
ଭଗବାନ ଗୋଟିଏ କମ୍ପୋଜିସନ ପଦ ଶଙ୍କର ଗିରିଜାପତି ଶଙ୍କର ଗିରିଜାପତି ଶଙ୍କର ଗିରିଜାପତି ଶଙ୍କର ଗିରିଜାପତି ପାର୍ବତୀ ପତି ସ୍ୱର ପାର୍ବତୀ ପତି ସ୍ୱର ଗଲେରୁଣ୍ଡ ମାଲ ମହାମୟା ମହେଶ୍ୱର ଶଙ୍କର ଗିରିଜାପତି ଶଙ୍କର ଜଟାମି ଗଙ୍ଗା ତ୍ରିଲୋଚନ ତ୍ରିଶୂଳଧର ଜଟାମି ଗଙ୍ଗା ତ୍ରିଲୋଚନ ତ୍ରିଶୂଳଧର ନମୋ କୈଳାସପତି ସତିବର ଭୁବନେଶ୍ୱର ଶଙ୍କର ଗିରିଜାପତି ଶଙ୍କର ଶଙ୍କର ଗିରିଜାପତି ପତି ଶଙ୍କର ଗିରିଜାପତି ଶଙ୍କର ଗିରିଜାପତି ଶଙ୍କର ଗିରିଜାପତି ରାଗ ମାଲକୋସରେ ଦ୍ରୁପଦ ଆମକୁ ଗାଇକିରି ଶୁଣେଇଦେଲେ ଆପଣଙ୍କୁ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ସଙ୍ଗୀତ ଶୁଣିଲେ ମନ ସେଇ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ଆଡ଼କୁ ଚାଲିଯାଏ ଆପଣ ଏତେ ସୁନ୍ଦର ଅନୁଭବ କରୁଛନ୍ତି ସେଇଟା ମୋତେ ବି ବହୁତ ଆନନ୍ଦ ଲାଗୁଛି ଆପଣଙ୍କୁ ଶୁଣେଇବା ପାଇଁକି ଯେହେତୁ ଦ୍ରୁପଦ ଗୋଟିଏ ମିନିଟ୍ର ଜିନିଷ ନୁହଁ ସେଟାକୁ ଗାଇବା ପାଇଁକି ତାର ଆଳାପ ପଦ୍ଧତି ମିନିମମ୍ ଗୋଟିଏ ଘଣ୍ଟା ଦରକାର ଆଜ୍ଞା ଆମର ତ ସମୟ ଖୁବ୍ କମ୍ ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ଖାଲି ଆପଣଙ୍କୁ ଟିକେ ଟିକେ ଝଲକ ଶୁଣୁଛୁ ଇଚ୍ଛା ତ ହେଉଛି ଦୀର୍ଘ ସମୟ ବସିକିରି ଶୁଣିବା ପାଇଁ କିନ୍ତୁ ସମୟ ତ କମ୍ ତେବେ ମୋର କହିବାର କଥା ହେଲା ଆପଣ ଗୋଟେ ଉଚ୍ଚ ଆକାଂକ୍ଷା ନେଇକରି ଆସିଛନ୍ତି ଆପଣଙ୍କ ଗୁରୁଙ୍କର ଇଚ୍ଛାକୁ ପୂରଣ କରିବା ପାଇଁ ଓଡ଼ିଶା ପୁଣି ଫେରି ଆସିଛନ୍ତି ପିଲାମାନଙ୍କୁ ଶିଖଉଛନ୍ତି ଆଗକୁ ଆପଣଙ୍କର କ'ଣ ଯୋଜନା ରହିଛି ଏ ଦ୍ରୁପଦର ପ୍ରଚାର ପ୍ରସାର କରିବେ ଏବଂ ବିଭିନ୍ନ କଳାକାର ସୃଷ୍ଟି କରିବେ ଓଡ଼ିଶାରେ ତାକୁ ନେଇ ଆପଣ କ'ଣ ସ୍ୱପ୍ନ ଦେଖୁଛନ୍ତି ଗୋଟିଏ ବଡ଼ ସ୍ୱପ୍ନ ହେଉଛି ମୋର ଶ୍ରୀ ଜୟଦେବଙ୍କୁ ନେଇକି ଏବଂ ସନ୍ଥ ଭୀମଭୋଇଙ୍କୁ ନେଇକି କାରଣ ଏଇ ଦୁଇ ଜଣ ସନ୍ଥ ମୋତେ ବହୁତ ଅନୁପ୍ରାଣିତ କରିଛନ୍ତି ତାଙ୍କର ଉଚ୍ଚକୋଟୀର ପଦ ସଂଯୋଜନା ଏମିତି ଶୈଳୀରେ ବନ୍ଧା ହେଇଛି ଯାହାର ଯେ ଶୈଳୀକି ଆମେ ଦ୍ରୁପଦରେ ୟୁଜ୍ କରିପାରିବା ତେଣୁ ମୋର ପ୍ରଥମ ଲକ୍ଷ୍ୟ ହେଉଛି ଶ୍ରୀ ଜୟଦେବଙ୍କର ପଦକୁ ଦ୍ରୁପଦ ଶୈଳୀରେ ଗାୟନ କରିବା ଏବଂ ସନ୍ଥ ଭୀମଭୋଇଙ୍କ ପଦକୁ ଦ୍ରୁପଦ ଶୈଳୀରେ ଗାୟନ କରିବା ସମଗ୍ର ଭାରତବର୍ଷ ଏବଂ ବିଶ୍ୱରେ ଏଇ ଯେଉଁ ପଦ ଏବଂ ସେ ପଦ ଭିତରେ ରହିଥିବା ଗଭୀରତାକୁ ଲୋକଲୋଚନକୁ ଆଣିବା ଧ୍ରୁପଦ ଦ୍ୱାରା ମୁଁ ଏହାକୁ ପୁରା ବିଶ୍ୱ ଦରବାରକୁ ଆଣିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛି ଏହା ପାଇଁ ମୋତେ ସହଯୋଗ ବହୁତ ଦରକାର ଯଦି ଆପଣମାନଙ୍କ ଭିତରେ ଯେଉଁ ଶୁଣୁଛନ୍ତି ଶ୍ରୋତା କିମ୍ବା ଆପଣ ଯିଏ କେହି ଉପଯୁକ୍ତ ଲାଗିବ ଯେ ସଙ୍ଗୀତ ଶିଖିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି କିନ୍ତୁ ତାଙ୍କ ପାଖରେ କୌଣସି ଆର୍ଥିକ ଅନୁଷ୍ଠାନ ଥିବାରୁ କିମ୍ବା କୌଣସି ବନ୍ଧକ ଥିବାରୁ ସେମାନେ ଶିଖିପାରୁନାହାନ୍ତି ସେହିଭଳି ବ୍ୟକ୍ତିଙ୍କୁ ନିଶ୍ଚୟ ମୋ ପାଖକୁ ପଠାନ୍ତୁ ମୁଁ ଯାହା କିଛି ଶିଖିଛି ତାଙ୍କୁ ସହୃଦୟରେ ଶିଖାଇବା ପାଇଁ ବହୁତ ଚେଷ୍ଟା କରିବି ଏବଂ ଏହି ସଙ୍ଗୀତକୁ ଲୋକଲୋଚନକୁ ଆଣିବା ପାଇଁ ବହୁ ବିଭିନ୍ନ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଦେଶ ବିଦେଶରୁ ବିଭିନ୍ନ କଳାକାର ଯେଉଁମାନେ ମୋର ପରିଚିତ ଅଛନ୍ତି ଆମେରିକାରେ ହେଉ ଲଣ୍ଡନରେ ହେଉ କିମ୍ବା ୟୁରୋପରେ ହେଉ ସେମାନଙ୍କୁ ମୁଁ ଆମନ୍ତ୍ରିତ କରିବି ଓଡ଼ିଶାକୁ ଏବଂ ସେମାନେ ବି ଆସି ନିଜ କଳାକୁ ପରିବେଷଣ କରିବେ ଯାହାଦ୍ୱାରା ଆମର ଆମେ ଆହୁରି ଓପନ୍ଲି ଥିଙ୍କିଂ କରିପାରିବା ଆମ ମ୍ୟୁଜିକ୍କୁ ନେଇକି ଏବଂ ୱାର୍ଲଡ ୱାଇଡ୍ ଏହି ମ୍ୟୁଜିକ୍କୁ ନେଇକି ପ୍ରଚାର ପ୍ରସାର କରିପାରିବା ଏବଂ ଓଡ଼ିଶାର ନାମକୁ ବିଶ୍ୱର କୋଣ ଅନୁକୋଣରେ ପହଞ୍ଚାଇ ପାରିବା ତାହେଲେ ଯାଇ ଓଡ଼ିଶା ନାମର ଉତ୍କୃଷ୍ଟ କଳାର ଦେଶ ବୋଲି ଲୋକେ ଜାଣିପାରିବେ ଆପଣଙ୍କ ସହିତ କଥାବାର୍ତ୍ତା ହେଇ ଆମେ ଜାଣିବାକୁ ପାଇଲୁ ଯେ ଆପଣ ଦ୍ରୁପଦର ପ୍ରଚାର ପ୍ରସାର ପାଇଁ ଓଡ଼ିଶା ଫେରିଆସିଛନ୍ତି ଏବଂ ଆନନ୍ଦର ସହିତ ପିଲାମାନଙ୍କୁ ଶିଖାଇବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ବିନା ପଇସାରେ ମଧ୍ୟ ଏଇ ଆପଣ ଯେଉଁ କଥା କହିଲେ ଶ୍ରୋତାମାନେ ତ ଆମର ଶୁଣିଥିବେ ଯୁବପିଢ଼ି ମଧ୍ୟ ଶୁଣିଥିବେ ତେଣୁ ଯେଉଁମାନଙ୍କର ଆଗ୍ରହ ରହିଛି ସେମାନେ ନିଶ୍ଚୟ ଭୁବନେଶ୍ୱର ଆସିବେ ଆପଣଙ୍କ ପାଖରେ ଶିଖିବା ପାଇଁ ବୋଲି ଆମର ଆଶା ତଥା ବିଶ୍ୱାସ ଏତେ ସୁନ୍ଦର ଇଚ୍ଛା ଆପଣଙ୍କର ଏତେ ସୁନ୍ଦର ଅନୁଭବ ଆପଣଙ୍କର ସଙ୍ଗୀତକୁ ନେଇ ଆଉ ଯେଉଁ କହିଲେ ସନ୍ଥ ଭୀମଭୋଇ ଏବଂ ଜୟଦେବଙ୍କର ରଚନାକୁ ଆପଣ ଧ୍ରୁପଦରେ ସ୍ଥାନିତ କରିବାକୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ପ୍ରଭୁ ଜଗନ୍ନାଥ ଆପଣଙ୍କର ଏଇ ଇଚ୍ଛାକୁ ପୂରଣ କରନ୍ତୁ ଏତିକି ଆମର କାମନା ଆଜି ଆପଣଙ୍କର କାର୍ଯ୍ୟ ବ୍ୟସ୍ତତା ଥାଇକରି ମଧ୍ୟ ଆମ ଷ୍ଟୁଡିଓକୁ ଆସିଲେ ଆମର ଶ୍ରୋତାମାନଙ୍କୁ ଧ୍ରୁପଦ ଗାୟନ ଶୁଣେଇଲେ ଏବଂ ଆପଣଙ୍କର ଅନୁଭବ ଅନୁଭୂତିରୁ ଅନେକ କଥା ବାଣ୍ଟିଲେ ଆମର ଶ୍ରୋତାମାନେ ନିଶ୍ଚୟ ଉପକୃତ ହୋଇଥିବେ ଏବଂ ଖୁସି ହୋଇଥିବେ ମଧ୍ୟ ଆଜି ଆମର ଅନୁଷ୍ଠାନ ତରଫରୁ ଆପଣଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ନମସ୍କାର ନମସ୍କାର
ଆପଣଙ୍କୁ ବି ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ, କାରଣ ଆକାଶବାଣୀ ମୋ ପିଲାଦିନରୁ ଆଜି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଅନୁପ୍ରାଣିତ କରିଆସିଛି ମୋତେ। ତେଣୁ ଆକାଶବାଣୀର ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୋର ସହୃଦୟ କୃତଜ୍ଞତା। ଆପଣ ସୁସ୍ଥ ରୁହନ୍ତୁ, ଏମିତି ବହୁତ କଳାକାର ଅଛନ୍ତି, ତାଙ୍କୁ ଆପଣଙ୍କ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ସ୍ଥାନିତ କରନ୍ତୁ ଏବଂ ଉପକୃତ କରନ୍ତୁ ତାଙ୍କ କଳାକୁ ଏବଂ ତାଙ୍କୁ। ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଆପଣଙ୍କୁ। ନମସ୍କାର। ନମସ୍କାର। Shiva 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 Shankara Adi Deva Shambho Bholanath Yogi Mahadeva Shiva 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 Shankara Adi Deva Shambho Bholanath Yogi Mahadeva Shiva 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 Mahabali Shiva Mahabali Shiva Adi ಅಂತ ಶಿವ ಆದಿ ಅಂತ ಶಿವ ಪೂರನ ಸಕಲ ಕಾಜ ಹರ ಹರ ಮಹಾದೇವ ಶಿವ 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 ଆଜି ସ୍ମୃତିର ପାହାଚ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ଶୁଣିଲେ ପ୍ରତିଷ୍ଠିତ ଧ୍ରୁପଦ ଗାୟକ ମୁକୁନ୍ଦ ଦେବ ସାହୁଙ୍କ ସହିତ ସାକ୍ଷାତକାର। ତାଙ୍କୁ ଭେଟିଥିଲେ ସୁମିତ୍ରା ମହାପାତ୍ର। ଶେଷ ହେଲା ସ୍ମୃତିର ପାହାଚ। ଆଜି ଏଥିରେ ଶୁଣୁଥିଲେ ଧ୍ରୁପଦ ଗାୟକ ମୁକୁନ୍ଦ ଦେବ ସାହୁଙ୍କ ସହିତ ସାକ୍ଷାତକାର। ଆଜି ଏହାର ଦ୍ୱିତୀୟ ଭାଗ ଶୁଣୁଥିଲେ। କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ପ୍ରଯୋଜନା କରିଥିଲେ ସୁମିତ୍ରା ମହାପାତ୍ର, ଉପସ୍ଥାପନା ସୁପର୍ଣ୍ଣା ଦତ୍ତ। ଆକାଶବାଣୀ କଟକ।